तो आ जाओ देखते हैं आपके कान कितने साल के हैं। आपको कुछ ऑडियो सुनाई जाएगी, उस ऑडियो को सुन के आपको नंबर बताना पड़ेगा। तो चलिए देखते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो मैं तो हूँ 40 साल का, कान के लौड़े लग गए। आप कितने के हो कमेंट करो जल्दी फास्ट।